हेलो दोस्तों, मैं सपन तो मॉर्निंग का टाइम है। दोस्तों, आज मैं सुबह सुबह का टाइम में दिखाना चाहता हूँ मेरा डॉग नेड़ी कुत्ता से क्यों नहीं मिलता, क्यों उससे दूर भागता है। जब मैं रहता हूँ तो देख पा रहे हो मेरे फार्म के एरिया में एक नेड़ी कुत्ता आया है दोस्तों, जो देसी डॉग है। और यह है कालू। मैं जब तक नहीं कहूँगा कालू सर जाएगा भी नहीं। देख पा रहे हो डिस्टेंस। मैं उसका पास लेके जाता हूँ, देखता हूँ कालू जाता है कि नहीं, नेड़ी कुत्ता से मिलता है कि नहीं। कालू कम हियर, कम हियर। देख पा रहे हो, उसका पास में चले जाएंगे दोस्तों। हेलो, नो, डोंट गो। तो आप भी दोस्तों ऐसा ट्रेनिंग दे आपको डॉग को, ताकि नेड़ी कुत्ता से ना मिले और कुत्ता बिल्ली देख कर ना भाग जाए। इसका कंट्रोल सिस्टम बढ़ाए ताकि आपकी कथा माफिक चले। आप जो कमांड करे उसका रिप्लाई तुरंत दे। ये ध्यान में रखे। कालो, देख पा रहे तुरंत घुर गया। तो आपको डॉग ऐसा प्यार करेगा तो आपका बात सब सुनता रहेगा। इस ट्रेनिंग के लिए आप मेरे अगले वाले चिकन के ट्रेनिंग जरूर देख लीजिए, जिसमें बार्ड और फार्म के अंदर घुसते हुए कोई अटैक नहीं करता। तो ये इजीली धीरे धीरे ये सीख जाता है। यहाँ पर देख खड़ा होकर देख रहा है, वहाँ है देसी डॉग। ठीक है दोस्तों, तो ये कंट्रोल ट्रेनिंग आप इजीली दे सकते हो अपने डॉग को। इसके लिए मेरे को फॉलो करे जरूर, उसका पास में ले जाइए, उसको नो बोलिए, वो धीरे धीरे ऑटोमेटिकली कैच कर लगेगा। टाइम लगेगा थोड़ा बहुत, पहले चेन में कालू कालू कालू, कम कम कम, चल लेट्स गो। देख पा रहे हो जा रहा है, लेकिन उसके पास पे जाएगा। कालू दे आई। बस देख पा रहे हो, कुछ नहीं करेगा दोस्तों, भाग जाएगा, लेकिन ये नहीं जाएगा। हमें पुकारते ही चला आएगा। तो आपका डॉग का भी कंट्रोल सिस्टम ऐसे थोड़ा थोड़ा बढ़ाइए, ताकि उसको कंट्रोल करने में कुछ दिक्कत ना हो जाए। ठीक है ना। कालो, नो, डोंट गो। देख पा रहे एरिया का बाहर भी नहीं जाएगा। ये फिर हमारा पूरा एरिया है दोस्तों, जिसमें बेड़ा वगैरह भी नहीं दिया हुआ है, लेकिन कालू का इतना देख पा रहे डॉग उधर घूम रहा है, लेकिन भागेगा नहीं, ये सीधा होगा। यहाँ पे बकरी वगैरह अंदर घुस जाता है तो उसको बाहर निकल के फिर वापस आ जाता है कालू। वहाँ पे उसका रूम देख पा रहे हो, छोटा सा। कालू का ये यहाँ पर मेरा फार्म पूरा व्यू में आज दिखा देता हूँ आप लोगों को। ठीक है दोस्तों, मैं जो सीखता हूँ कर करके जो सीख मिलती है वो आप लोगों को मैं बताता हूँ। बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि अगले वीडियो आपके लिए तुरंत ला पाए। ठीक है ना दोस्तों। ये व्यू देख पा रहे हो, पूरा फार्म का एरिया आज मैं दिखा देता हूँ। तो आपको फार्म में सिक्योरिटी सर्विस के लिए डॉग का ट्रेनिंग होना ज़रूरी है। उसके लिए मेरे को फॉलो करें दोस्तों। मैं इंस्टाग्राम लिंक भी मैं डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, देख लेना दोस्तों। हो सके तो चिकन वाला जो कंट्रोल मैंने बताया है, आपका डॉग बार्ड और कुत्ता और गॉड काऊ के पीछे भागता है, देखते ही तुरंत भाग जाता है फिर फॉलो करके। तो ये ट्रेनिंग ज़रूर देखिए और ये ट्रेनिंग ज़रूर दे अपने डॉग को। और जो आप बहुत बड़ा वाला ब्रीड रखते हैं, ऐसा डॉग रखते हैं आप, तो उसको जब वो पकड़ लेता है किसी को तो वो छोड़ता नहीं दोस्तों। तो छोड़ने के लिए एक ट्रेनिंग ज़रूर दे, उस ट्रेनिंग में ज़रूर लाऊंगा आप लोगों के लिए। ओके दोस्तों, बाय।